अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बर्ड्स एंड एनिमल केयर। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। एक नई वीडियो के साथ अपनी चिड़ियों की दिखाना ये था कि इतना जब से मौसम बेटर हुआ है, देखिए कैसे ये ना चिड़ियाँ मस्ती में आ गई। आपके सामने है ये ज़बरदस्त किस्म का एक नर बैठा हुआ है ग्रीन कलर में। ये ना ऐसे लोहे के साथ जैसे लकड़ी के साथ कैसे फुल टाइम मस्ती कर रहा है। अब ब्रीडिंग का सीज़न स्टार्ट होने वाला है। मैं वैसे क्योंकि कमर्शियल तो करता नहीं, अपना शौक़ है, तो इसलिए ना मैं इनको वो ऐसे को ग़िज़ा नहीं देता। ये देखें, 2 बहनें और साथ में ना येलो किस जो है ना मेल है इनके साथ। और ये देखें, ये इनको अभी मैंने वो चूरी डाली है, तो वो उसी का ना ये अभी अभी तक खा रही हैं और बड़े शौक़ से खाती हैं। हम डालनी चाहिए। अब जिस भी जहाँ भी आप नज़र डालेंगे ना, पेड़ लगा हुआ आपको नज़र आएगा, क्योंकि फिट मौसम है। अभी इन अंडे भी दिए हुए हैं, मैं आपको दिखाऊंगा, मगर मैं अंडे तोड़ दूंगा अभी, क्योंकि अभी मौसम अच्छा नहीं है। क्योंकि इतनी ज़्यादा इमरजेंसी नहीं है, मुझे अपना शौक़ है, तो ये इन बेचारे ना मुश्किल में ना हो। बाकी इनकी सेहत देख लें, माशाल्लाह। इतनी गर्मियों के बावजूद आपको कमज़ोर नज़र नहीं आएगा, बीमार नज़र नहीं आएगा। तो मैं आपको अंडे दिखाता हूँ। ये देखें, एक एक दो दो अंडा दिया हुआ है और बाद कहीं पे चिड़िया भी बैठी हुई है। ठीक है, नो डाउट मौसम अच्छा है। ये देखें, यहाँ पे हैं 2 अंडे हैं और इधर भी चिड़िया बैठी हुई है, अंडा भी है। नो डाउट मौसम बेटर है, मगर फिर भी मैं इनको ध्यान में नहीं डालता। ठीक है, 15 सितंबर के बाद जाके या 20 के बाद या अक्टूबर में जाके मैं इनसे ना वो ये ब्रीड लूँगा। अभी बच्चे निकले हुए भी हैं। ये बारिशों में निकले अंडे इन्होंने दिए थे, तो ऊपर से ये बैठ के हैच कर लिए। और अभी भी है, मैं आपको अगर ये दिखाऊँ, इधर भी जहाँ मर्ज़ी देखें ना, ये मोस्टली जौन सा है ना पेयर्स ने अंडे दिए हुए या मादियाँ। ये देखें, ये बच्चा बड़ा हो गया है, ये मादियाँ अंडों पे हैं। बहरहाल हमें केयर करनी चाहिए इस गर्मियों के मौसम में। अगर आप ऐसा करते हैं तो इनको एसी वाला माहौल दें, कूलर वगैरह लगाएं, फिर तो इट्स ओके है। अदरवाइज़ ऐसे अंडे वगैरह दिए हुए हैं ना, अभी मैं ये कहूँगा कि उनको हैच ना करवाएं। बाकी अब देख लें, आपको इंशाल्लाह कोई भी इनमें बीमार बर्ड नज़र नहीं आएगा। ठीक है, हाँ, विंग्स का मसला हो, परों का मसला हो, ये और बात है, क्योंकि ये लड़ते रहते हैं और बाज़ औक़ात कैल्शियम की कमी ज़्यादा से चूंज भी का मसला हो जाता है, या एक दूसरे के बाल खाते हैं, वो हो और बात है। ठीक है, अदरवाइज़ इन मेरी कोशिश होती है, मैं मतलब कि इनको कोई ख़ास मेडिसिन भी नहीं देता। बस ये ब्रूफेन सिरप हो गया, या कभी लीटर पानी में ना वो डाल दी इनको, अपना एक गोली डिस्प्रिन की डाल दी, या इनको कड़वा करता हूँ। ठीक है, हरीड़ होती है, उसके ज़रिए से। ये देखिए, ये मेरे कॉकटेल भी फिट बैठे हुए हैं। ठीक है, ये मेल है और एक वाइट मेल है, 2 फीमेल्स हैं। ठीक है, तो कभी इनको ना थोड़ा-सा कड़वा कर दिया या साफ़ी दे दी पानी में, तो इस तरह करके ना इनको फ़िट रखा हुआ है। ठीक है, और अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल फ्रेश सेहतमंद है। ये देखें, ये पेयर देखें, इतने प्यारे आपको बड़े साइज़ में नज़र आएँगे, सेहतमंद एक्टिव नज़र आएँगे। ठीक है, गर्मी इसलिए आजकल हालाँकि फिर से गर्मियाँ स्टार्ट हैं, गर्मियों के बावजूद कोई इनमें ना वो आपको नज़र नहीं आएगा सुस्त है। अंदर मैंने ऊपर से ना अभी इनको कवर भी नहीं किया। ठीक है, ये अंदर घुसी हुई हैं। ये देखें, ये जो है, ये सबसे सीन जौन सा ना मुझे अच्छा लगता है, जब मेल बाहर बैठ के फ़ीमेल को फ़ीड करता है। ठीक है, वो आगे अंडों में बैठी होती है या बच्चे उसने निकाले हैं। अभी कहीं-कहीं बच्चे निकले हुए हैं, मगर ज़्यादातर मैंने अंडे तोड़ दिए हैं। अभी जो दिए हुए हैं वो भी तोड़ दूँगा। फिर भी ये जो फ़ीड करते हैं, ये देखिए जैसे ये फ़ीड कर रहा है पेयर, बहुत अच्छे लगते हैं। ये हम बेसिकली हम इंसानों को ना सबक दे रहे होते हैं आपस में, कैसे हमें रहना चाहिए। और ये देखिए, मेल बाहर बैठा है, फीमेल आगे अंदर अंडों पे है, और ये खा पी के ना उसको खिलाएगा, फिर वो आगे सर्व करेगी। मतलब ये देखें, ज़बरदस्त। इसके बाल नहीं आए हुए। ठीक है ना, इसके आपको बता दूँ, हाइड्रोजन लगाते हैं। ठीक है, जब बाल ना आ रहे हैं, बहुत से तरीके हैं, मगर मैं मुर्गियों में भी, इनमें भी हाइड्रोजन लगाता हूँ। आपको मेडिकल स्टोर से सस्ते में मिल जाएगी, लगाएंगे तो उससे पर वगैरह आ जाते हैं। ये देखिए, सबसे अच्छा सीन, इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ये सेम कलर का पेयर है। ठीक है ना, फेवरेट कलर येलो या वाइट मेरे फेवरेट हैं। और ये देखिए कैसे फीड कर रहे हैं। अभी इनके अंडे भी दिए हुए हैं, मैं इनको अभी नहीं हैच करने दूँगा। भाई अभी गर्मियाँ हैं, क्योंकि अभी ये 15 से 20 दिन मुश्किल में है। ठीक है, रात टाइम गर्मी हो जाती है या दिन को गर्मी हो जाती है, मौसम बेटर भी होता है फिर भी। अच्छा, आपको ना ये ऐसे लड़ते हुए भी नज़र आएँगे, क्योंकि पेयर बन चुके हैं। और फीमेल्स अब इनकी देखें, 2 मेल आपस में लड़ रहे हैं, और जो बेस्ट फाइटर होगा फीमेल उसको सिलेक्ट करेगी। मतलब जो जीत जाएगा ना, वो ही पेयर बनाएगा। तो ये इनका ना अपनी मंतक होती है, और ऐसे ही करते हैं। 2 मेल्स आपस में लड़ पड़ते हैं या फीमेल्स लड़ पड़ती हैं, तो ये भी केयर करनी चाहिए। इनको ग्रीन चीज़ डालनी चाहिए। ठीक है, जैसे जैसे ग्रीन चीज़ डालेंगे ना, तो ये आपस में लड़ेंगे नहीं। ठीक है, मतलब ये खुश होते हैं उससे। पालक डालें या ऐसे कोई चीज़, पुदीना डालें। तो ये थी आज की वीडियो, मैंने कहा आपसे शेयर कर दूँ। तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। जज़ाकल्लाह।